हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एसी टेक, जहाँ पे मिलेगा आपको आपकी हर एक प्रॉब्लम का हर एक सल्यूशन। आज की वीडियो का टॉपिक है, क्या आपके संग भी ऐसा हो रहा है कि आप इंस्टाग्राम पे कोई भी रील्स देख रहे हो या कोई भी वीडियोस देख रहे हो तो उसकी वॉइस आपके पास नहीं आ रही है। तो मैं आपको बता सकती हूँ कि उसके दो रीज़न्स हो सकते हैं। पहला कि आपने अपने इंस्टाग्राम को अपडेट नहीं किया होगा। उसके लिए आप सबसे पहले अपने प्ले स्टोर पर जाएँ और इंस्टाग्राम को अपडेट कर लीजिए। सेकेंड, आपका फिर भी नहीं ठीक हो रहा है ये चीज़, तो आप क्या कर सकते हो, आप पहले तो चेक करो कि आपका जो फ़ोन है वो ब्लूटूथ से ना कनेक्ट है, क्योंकि वो ब्लूटूथ से कनेक्ट होगा तो किसी डिवाइस से कनेक्ट होने की वजह से ही आपका जो ये है मतलब इंस्टाग्राम पे जो रील्स और वीडियोज़ है उनकी वॉइस नहीं आएगी। और थर्ड चीज़ आप ये कर सकते हो, फिर भी आपका ठीक नहीं हो रहा है ये प्रॉब्लम, तो आप क्या कर सकते हो, अपने इंस्टाग्राम को डिलीट करके फिर से इंस्टॉल करो एंड देन फिर से उसको लॉगिन करो। ये जो प्रॉब्लम है फिर आपकी बहुत आराम से ठीक हो जाएगी। सो आई विश कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको आपके प्रॉब्लम का सलूशन मिल गया होगा।